Hello student, today I am going to discuss part 4 of morphology of flowering plants. In this part we will discuss about the inflorescence. First we will discuss about some terms used in case of leaf and flowers. For example, in case of leaf, this leaf is a simple leaf. And this leaf is called compound leaf. The stalk of leaf is called petiole. And the main axis of compound leaf is called rachis. And these small leaves are called leaflets. Similarly, this flower is a solitary flower. Solitary means a single flower present at the tip of the stem. The stalk of solitary flower is called pedicel. This one is an inflorescence. Here, many flowers are attached to this common axis. This common axis is called peduncle. And these are small flowers attached to this peduncle. So, it's a type of compound flower, in which many small flowers are attached to the main axis, which is known as peduncle. So we can compare here that stalk of leaf is called petiole, stalk of flower is called pedicel, the main axis of compound leaf is called rachis, and here the main axis of an inflorescence is called peduncle. Next is inflorescence. A flowering shoot or an axis bearing a cluster of flowers is called inflorescence. The main axis of inflorescence is called peduncle. So, the ek main axis ya peduncle jisko kehte hain, isse agar bahut sare flowers attached hain, to us group or cluster of flower ko hum inflorescence kahenge. Types of inflorescence, there are two types of inflorescence, racemose and cymose. In racemose, the terminal bud continues to grow indefinitely, giving rise to lateral and axillary flower. Here, the terminal bud becomes a flower. The main axis has limited growth. So, here is in the main axis, they continues to grow in racemose, and there is a limited growth in the main axis of the cymose. Second difference is the arrangement of flower on the peduncle is either acropetal or centropetal. In cymose, it is basipetal. They are arranged in basipetal succession. We will discuss later what is the meaning of acropetal and basipetal. In this diagram, you can see that this inflorescence is the racemose, and this inflorescence is the cymose. We have discussed two differences between racemose and cymose. First difference is that the growth in the main axis is unlimited, it continues to grow, and here growth in this main axis is limited and it stops soon after the development of a bud or flower at the tip of that main axis. Hota kya hai yahan par ki yahan par iske tip par koi bhi bud present nahi hoti hai, yahan par bud present hoti hai. टिप पर बर्ड प्रेजेंट नहीं होने की वजह से इसकी जो मेन एक्सिस है इट कंटिन्यूज टू ग्रो, इसमें इसकी लंबाई बढ़ती जाती है
और लेटरल फ्लावर्स जो हैं इस पे डेवलप होते जाते हैं। यहाँ पर क्या होता है कि ये मेन एक्सिस की ग्रोथ जो है ये रुक जाती है एज सून एज ए बड ऑफ फ्लावर इज डेवलप्ड एट द एंड ऑफ दिस मेन एक्सिस। सो हियर मेन एक्सिस कंटिन्यूज टू ग्रो, दे हैव अनलिमिटेड ग्रोथ एंड दे हैव लिमिटेड ग्रोथ बिकॉज ऑफ द प्रेजेंस ऑफ बड और ए फ्लावर एट द टिप ऑफ द मेन एक्सिस। तो यहाँ पर मेन एक्सिस के टिप पर क्योंकि बड या फ्लावर है तो इसकी ग्रोथ रुक जाती है, इसकी ग्रोथ कंटिन्यूसली होती रहती है क्योंकि यहाँ पर टिप पर मेन एक्सिस के टिप पर कोई भी बड डेवलप नहीं होता है। दूसरा, यहाँ पर एक्रोपीटल सक्सेशन पाया जाता है। हेयर एक्रोपीटल सक्सेशन इज फाउंड एंड हेयर बेसिपीटल। हेयर बेसिपीटल सक्सेशन इज फाउंड। नाउ व्हाट इज एक्रोपीटल एंड व्हाट इज बेसिपीटल सक्सेशन? हेयर यू कैन सी दैट द फ्लावर विच डेवलप फर्स्ट आर दीज वन एंड दे दीज आर द फ्लावर विच आर न्यूअर। सो ओल्डर फ्लावर आर प्रेजेंट एट द बेस एंड यंगर फ्लावर आर प्रेजेंट एट द टिप। तो इस तरह के सक्सेशन को जिसमें यंग फ्लावर टिप की तरफ प्रेजेंट होते हैं और जो ओल्ड फ्लावर हैं वो बेस की तरफ प्रेजेंट होते हैं, इस तरह के फ्लावर के अरेंजमेंट को हम एक्रोपीटल सक्सेशन कहते हैं। इस केस में बेसिपीटल सक्सेशन है। यहाँ पर क्या होता है कि एक स्टेम ग्रो करती है, जैसे ही फ्लावर डेवलप होता है इसकी ग्रोथ रुक जाती है। तो सबसे पहले जो फ्लावर डेवलप हुआ है वो ये वाला है। जब इसकी ग्रोथ रुक जाती है तो इसमें लैटरल ब्रांचेस डेवलप होती हैं और फिर इसके टिप पर फ्लावर जो है डेवलप होते हैं और ये ओल्ड फ्लावर हैं, सॉरी ये नए फ्लावर हैं। दीज आर न्यू फ्लावर एंड दीज आर ओल्ड फ्लावर। तो इस तरह का सक्सेशन जिसमें ओल्डर फ्लावर आर प्रेजेंट टूवर्ड्स द एपेक्स और टिप एंड न्यू फ्लावर्स आर प्रेजेंट टूवर्ड्स द बेस, दिस टाइप ऑफ अरेंजमेंट ऑफ फ्लावर इन इन साइमोस इनफ्लोरिसेंस इज कॉल्ड बेसिपीटल सक्सेशन एंड एक्रोपीटल सक्सेशन इज वन इन विच न्यू फ्लावर्स आर प्रेजेंट टूवर्ड्स द एपेक्स एंड ओल्ड फ्लावर्स आर प्रेजेंट टूवर्ड्स द बेस। तो दिस इज द डिफरेंस बिटवीन द राइसिमोस एंड साइमोस। नेक्स्ट इज racemos, it includes the following types. First type of racemos is the raceme, when peduncle or main axis is elongated and flowers are pedicellate, for example in radish, characteristic feature of cruciferae family. Here you can see that it main axis continues to grow and flowers are pedicellate. This is pedicel, stalk of the flower. तो ऐसे फ्लावर जो पेडिसिल की मदद से स्टेम से अटैच हैं उनको हम पेडिसिलेट फ्लावर कहते हैं। इसका जो एग्जाम्पल है वो रेडिश है। नेक्स्ट इज स्पाइक, इन इट पेडंकल इज एलोंगेटेड बट फ्लावर्स आर बाइसेक्चुअल एंड सेसाइल। दे आर टू टाइप्स ऑफ फ्लावर्स आर प्रेजेंट। दीज फ्लावर्स आर बाइसेक्चुअल मीन्स दे हैव मेल एंड फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गेन बोथ, बट हेयर द फ्लावर्स आर सेसाइल। सेसाइल मीन्स दैट दे आर अटैच्ड विदाउट द हेल्प ऑफ पेडिसिल, दे आर डायरेक्टली अटैच्ड टू द स्टेम। वी कैन डिस्कस हेयर दैट इफ ए फ्लावर इज अटैच्ड विद द हेल्प ऑफ पेडिसिल then this flower is called pedicellate flower
एंड इफ ए फ्लावर इज डायरेक्टली अटैच टू द स्टेम विदाउट द हेल्प ऑफ पेडिसिल देन दिस फ्लावर इज कॉल्ड सेसाइल फ्लावर. तो इन स्पाइक द फ्लावर्स आर डायरेक्टली अटैच टू द स्टेम विदाउट द हेल्प ऑफ पेडिसिल सो दे आर सेसाइल फ्लावर. द सक्सेशन हेयर इज फाउंड acropetal succession because new flowers are present at the tip or apex and old flowers are present towards the base. So this type of arrangement of flower in an inflorescence is called acropetal succession. Next is catkin. It is peduncle. Its peduncle is thin, long, weak, and flowers are sessile and unisexual. Peduncle is pendulous. For example, mulberry, betula, and oak. It is same as spike. We can say that inverted spike. This one is the actually inverted spike. टाइप ऑफ अरेंजमेंट इज फाउंड इन कैटकिन. अभी हमने ये देखा था कि जो स्पाइक था उसमें इस तरह से फ्लावर अरेंज थे. ये स्पाइक है और कैटकिन में ये अपसाइड डाउन हो जाता है. इसका एपेक्स इधर है एंड बेस इज हेयर. ये फ्लावर उल्टा लटका हुआ होता है. पेंडुलस पेडंकल इज पेंडुलस एंड फ्लावर्स आर सेसाइल एंड अरेंजमेंट इज एक्रोपीटल बिकॉज न्यूअर फ्लावर आर प्रेजेंट टुवर्ड्स द एपेक्स एंड ओल्डर आर प्रेजेंट टुवर्ड्स द बेस. सो दिस टाइप ऑफ अरेंजमेंट ऑफ फ्लावर इन इनफ्लोरेसेंस इज कॉल्ड कैटकिन. नेक्स्ट इज स्पैडिक्स. इन इट पेडंकल इज थिक, लॉन्ग एंड फ्लैशी and have a small sessile and unisexual male and female flowers covered with one or more green or colorful bracts known as spath. For example, in case of maize, palms, banana. Here one example of banana is given. Here these fleshy leaf-like structures, are called spath. These are actually bracts. Bracts are leaf-like structures developed at the base of the flower. So they cover the whole of the inflorescence. If we cut this flower, then we can find that this structure is the bract, and here male and female flowers are present. So these are the female flower and male flower. So flowers जो है वो unisexual होते हैं. यहाँ पर unisexual यानी जो flower है उसमें या तो male flower, male reproductive part present होता है या female reproductive part present होता है. तो male और female reproductive part यहाँ पर अलग अलग होते हैं. Spadix में और ये जो flower है they are covered by a thick flashy leaf-like structures known as spath. Next is corium, and it is peduncle is short and all flowers are present at the same level because the lower flower has much long pedicel than the upper one. Next one is umbel, an inflorescence in which the flower stalks of different flowers are of more or less equal length, arise from the same point. At the base of the flower's stalks, there is a whorl of bracts forming the involucre. Here, this one is corium.
एंड अम्बेल। इन कोरियम इन बोथ द केसेस वी कैन सी दैट फ्लावर्स आर प्रेजेंट एट द सेम लेवल। ए ऑल्सो फ्लावर्स आर प्रेजेंट एट द सेम लेवल बट द डिफरेंस इज दैट हेयर फ्लावर्स आर डेवलप्ड फ्रॉम डिफरेंट पॉइंट ऑफ द मेन एक्सिस। जो पेडंकल है उसके अलग अलग पॉइंट से, ये फ्लावर यहाँ से डेवलप हो रहा है, ये यहाँ से डेवलप हो रहा है, तो अलग अलग फ्लावर अलग अलग पेडंकल के अलग अलग पार्ट से डेवलप हो रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं जितने भी फ्लावर्स हैं वो एक ही जगह से डेवलप हो रहे हैं। दूसरा जो डिफरेंस है वो ये है कि यहाँ पर जो ओल्डर फ्लावर है, जो सबसे पहला फ्लावर है, वो यहाँ से निकल रहा है, और जो न्यू फ्लावर है इट इज़ प्रेजेंट हेयर एंड ओल्डर फ्लावर आर प्रेजेंट हेयर, हेयर न्यू फ्लावर इज प्रेजेंट। यहाँ पर जो ओल्डर फ्लावर है इसके पेडिसिल का साइज सबसे ज़्यादा है, न्यू फ्लावर के पेडिसिल का साइज छोटा है। यहाँ पर जितने भी पेडिसिल हैं इनका साइज इक्वल है, ये सारे पेडिसिल दे आर ऑफ इक्वल लेंथ, तो इनकी लेंथ इक्वल है। तो फर्स्ट वन इज नोन एज कोरियम एंड सेकेंड वन इज नोन एज अम्बेल। मैं इसको एक बार फिर से आपको बता देता हूँ कि कोरियम में जो फ्लावर्स डेवलप होते हैं वो पेडंकल के दिस मेन एक्सिस इज कॉल्ड पेडंकल, पेडंकल के अलग अलग पार्ट्स से डेवलप होते हैं। जो ओल्डर फ्लावर है उस पेडिसिल का साइज एंड दिस स्टॉक ऑफ द फ्लावर इज कॉल्ड पेडिसिल, पेडिसिल का साइज जो है वो बहुत लंबा होता है, और जो न्यू फ्लावर होता है जो एपेक्स की तरफ होता है यहाँ पर पेडिसिल का साइज छोटा होता है। यहाँ अम्बेल में जितने भी फ्लावर्स हैं दे ओरिजिनेट फ्रॉम ए कॉमन पॉइंट, यहाँ डिफरेंट पॉइंट से निकल रहे थे, यहाँ पे कॉमन पॉइंट से थे, और जितने भी पेडिसिल हैं दे आर ऑफ इक्वल लेंथ, तो दिस वन इज द अम्बेल। नेक्स्ट इज कैपिटुलम और रेसिमोस हेड। इन इट द ग्रोथ ऑफ पेडंकल इज रिटार्डेड एंड इट बिकम्स ब्रॉड फ्लैटेंड कॉन्केव और कॉन्वेक्स स्ट्रक्चर। ऑन इट स्मॉल फ्लावर्स आर फाउंड, दीज फ्लावर्स आर कॉल्ड फ्लोरेट्स। इफ ऑल द फ्लावर ऑफ कैपिटुलम आर सेम देन इट इज कॉल्ड होमोगेमस फ्लावर। इफ टू डिफरेंट टाइप्स ऑफ फ्लोरेट, रे फ्लोरेट एंड डिस्क फ्लोरेट आर प्रेजेंट इन सेम इन्फ्लोरेसेंस देन इट इज नोन एज हेट्रोगेमस फ्लावर। इन दिस टाइप ऑफ इन्फ्लोरेसेंस फ्लोरेट्स मे बी यूनिसेक्चुअल, बाइसेक्चुअल और स्टराइल। दिस इन्फ्लोरेसेंस इज सराउंडेड बाई वन और मोर इन्वॉल्कर, फॉर एग्जाम्पल इन सनफ्लावर, जीनिया, मैरीगोल्ड एक्सेट्रा। यहाँ पर क्या है कि जो पेडंकल है इसकी ग्रोथ रुक जाती है एंड इट बिकम्स, दिस इज द पेडंकल, इट फॉर्म्स द रिसेप्टिकल। ये कॉन्वेक्स स्ट्रक्चर यहाँ पे आप देख रहे हैं ये रिसेप्टिकल कहलाता है। इस रिसेप्टिकल पर जो सेकंड पॉइंट है, द फ्लावर्स आर कॉल्ड, स्मॉल फ्लावर्स आर डेवलप्ड, दे आर कॉल्ड फ्लोरेट। हियर टू टाइप्स ऑफ फ्लावर्स आर प्रेजेंट, रे फ्लोरेट एंड डिस्क फ्लोरेट। रे और डिस्क फ्लोरेट यहाँ पर प्रेजेंट हैं, इसीलिए इस सनफ्लावर को हम हेट्रोगेमस फ्लावर कहते हैं। हेट्रोगेमस फ्लावर का मतलब है कि दे आर टू डिफरेंट टाइप्स ऑफ फ्लावर्स आर प्रेजेंट। तो इस एन एग्जाम्पल ऑफ कैपिटुलम इन विच पेडंकल बिकम्स ब्रॉड, देयर ग्रोथ इज स्टॉप्ड एंड इट बिकम्स ब्रॉड कॉन्वेक्स शेप and known as receptacle. On this receptacle, there are two types of flowers are developed. This one is ray florate and these flowers are disc florate. Here succession is centripetal succession because new flowers are present towards the center and old flowers are present towards the outer side. So if in a periphery,
इन ए सर्कुलर पाथ न्यू फ्लावर आर प्रेजेंट टूवर्ड्स द सेंटर एंड ओल्ड फ्लावर आर प्रेजेंट टूवर्ड्स आउटर साइड देन दिस टाइप ऑफ अरेंजमेंट इज कॉल्ड सेंट्री सेंट्रीपिटल सक्सेशन. तो सेंट्रीपिटल सक्सेशन क्या है? फ्लावर्स का इस तरह का अरेंजमेंट कि न्यू फ्लावर दे आर अरेंज टूवर्ड्स द सेंटर एंड ओल्ड फ्लावर्स आर अरेंज ऑन टूवर्ड्स द पेरीफेरी ऑफ द फ्लावर, बाहर की तरह प्रेजेंट होते हैं, तो इसको हम सेंट्रीपिटल सक्सेशन कहते हैं. यहाँ पर फ्लावर यूनिसेक्सुअल होता है, मेल और फीमेल पार्ट्स दे आर प्रेजेंट ऑन टू डिफरेंट फ्लावर. एंड लास्ट पॉइंट इज दैट इन्वॉल्कर. इन्वॉल्कर इज नथिंग बट दे आर मैनी ग्रुप ब्रैक्स आर प्रेजेंट जस्ट अंडर द रिसेप्टिकल एंड दीज ब्रैक्स ग्रुप ऑफ दीज ब्रैक्स इज कॉल्ड इन्वॉल्कर. हियर यू कैन सी दैट मैनी ब्रैक्स आर प्रेजेंट हियर. सो दिस ग्रुप ऑफ ब्रैक्स दे आर known as involker. इसको involker कहते हैं. Here it is given. Next type of inflorescence is the cymose, and we have discussed that in cymose the main axis stops growing because of the presence of a flower at the tip. This one is the cymose. Cymose inflorescence. Here this main axis or peduncle stops growing. This peduncle stops growing because of the presence of this terminal bud. जैसे main axis या peduncle grow करता है, ये तब तक इसमें growth होती है जब तक कि ये bud या flower develop नहीं होता है. जैसे ये bud या flower develop होता है, इस मेन एक्सिस या पेडेंकल की ग्रोथ जो है ये रुक जाती है. सेकंड डिफरेंस जो है, सेकंड इसकी जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो है बेसिपिटल सक्सेशन. बेसिपिटल सक्सेशन में द ओल्डर फ्लावर आर प्रेजेंट टूवर्ड्स द एपेक्स एंड न्यू फ्लावर्स आर प्रेजेंट टूवर्ड्स द बेस. नीचे की तरफ नए फ्लावर प्रेजेंट होते हैं. अब यहाँ होता क्या है कि ये this axis peduncle continues to grow until a bud or flower is developed. Jaise a flower or bud is developed at the tip of this peduncle, its growth stops. Iski growth ruk jati hai, ab ye grow nahi karegi. Kab nahi karegi? Jab iske tip par ek bud develop ho jayega. Ab kya hoga? Ab yahan se kuch lateral branches develop hongi, ye grow karengi, uske baad इनकी टिप पर भी फ्लावर डेवलप हो जाएगा. तो सबसे पहले फ्लावर कौन सा डेवलप हुआ था? न्यू. एंड दिस वन इज द ओल्ड एंड दिस वन इज द न्यू फ्लावर. तो इस तरह का सक्सेशन जिसमें ओल्डर फ्लावर आर प्रेजेंट टूवर्ड्स द एपेक्स एंड न्यूअर फ्लावर आर प्रेजेंट टूवर्ड्स द बेस इज कॉल्ड बेसिपिटल सक्सेशन. There are following types. First is uniparous cyme or monochasial cyme. Second is dichasial or biparous. Third is multiparous or polychasial. First type of cymose is the uniparous cyme or monochasial. The peduncle ending in a flower producing lateral branches at a time of ending in flower. It is of two types. यहाँ पर क्या होता है कि जो मेन एक्सिस है वो ग्रो करती है, और इट्स एन एग्जाम्पल ऑफ साइमोस. और ये हम डिस्कस कर सकें कि साइमोस की जो पेडेंकिल है उसमें लिमिटेड ग्रोथ होती है क्योंकि इसके टिप पर एक फ्लावर या बर्ड डेवलप हो जाता है. इसके बाद फिर इसमें लैटरल ब्रांचेस डेवलप होती हैं. तो यहाँ पर ये एक यूनिपेरस साइमोस का एग्जाम्पल है जिसमें लैटरल ब्रांचेस either developed on one side of the peduncle or on both side but alternately. इसको हम देखते हैं कि ये
कैसे होता है. फॉर एग्जाम्पल फर्स्ट टाइप ऑफ यूनिपेरस साइम इज व्हेन ऑल द लेटरल ब्रांचेस डेवलप ऑन द सेम साइड ऑफ द पेडंकल देन इट इज कॉल्ड हेलिकॉइड साइम. यहाँ पर क्या होता है कि ये मेन एक्सिस है, इट कंटिन्यूज टू ग्रो अनटिल ए फ्लावर डेवलप. यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं कि दे डेवलप ऑन द सेम साइड ऑफ द पेडंकल. इसको हम लेफ्ट साइड मान लें, इसको राइट साइड मान लें, तो लेफ्ट साइड पर ही जितने इन फ्लावर हैं वो डेवलप होंगे. यहाँ डेवलप हो गया, फिर ये लेफ्ट साइड होगा, यहाँ डेवलप हो गया, फिर ये लेफ्ट साइड होगा, यहाँ डेवलप हुआ, फिर ये लेफ्ट साइड. तो ये फ्लावर अगर आप इसका ओरिजिनल फ्लावर का फिगर देखें तो ये इसी तरह का होता है, ये गोल सा हो जाता है, कर्व इन्फ्लोरेसेंस यहाँ पे पाया जाता है. यहाँ पर आप देखेंगे कि जो ओल्डर फ्लावर है ये सबसे पहला फ्लावर है जो डेवलप हुआ था, और ये सबसे न्यू फ्लावर है. ये बेस की तरफ है, ये एपेक्स की तरफ है. तो यहाँ पर बेसिपिटल सक्सेशन इसमें पाया जाएगा. जो कि दूसरा जो इसका एग्जाम्पल है वो है स्कॉर्पाइड. इन इट द लेटरल ब्रांच इज डेवलप्ड अल्टरनेटली डेवलप्ड ऑन लेफ्ट एंड राइट साइड. देखिए यूनिपेरस साइम में एक ही लेटरल ब्रांच एक पॉइंट से डेवलप होती है. यहाँ पर जो इसकी ग्रोथ पेडंकल की रुकी, यहाँ से एक लेटरल ब्रांच डेवलप हुई. देखिए एक ही ब्रांच डेवलप हो रही है लेकिन यहाँ पर सेम साइड पे डेवलप हो रही है. एक लेटरल ब्रांच, एक लेटरल ब्रांच, एक लेटरल ब्रांच, इस तरह से एक ही साइड पर. यहाँ पर क्या होता है कि अल्टरनेटली एक लेटरल ब्रांच लेफ्ट हैंड साइड पे अगर डेवलप हो रही है तो नेक्स्ट एक लेटरल ब्रांच राइट हैंड साइड पे, लेकिन एक पॉइंट से एक ही लेटरल ब्रांच डेवलप होगी. यहाँ हम देखते हैं ये एक मेन एक्सिस है, इट कंटिन्यूज टू ग्रो अनटिल ए फ्लावर इज डेवलप. जैसे ये फ्लावर डेवलप होगा इसकी ग्रोथ रुक जाएगी. इसको हम राइट लिख लेते हैं, इसको लेफ्ट लिख लेते हैं. अब लेफ्ट हैंड साइड से लेटरल ब्रांच निकलेगी, एक ही ब्रांच, क्योंकि ये यूनिपेरस है, एक ही ब्रांच निकलेगी. जैसे यहाँ फ्लावर बड डेवलप होगा इसकी ग्रोथ रुक जाएगी. फिर यहाँ से अब कहाँ से निकल रही है, ये राइट हैंड साइड है, ये लेफ्ट हैंड साइड है. पहले लेफ्ट पर डेवलप हुई थी, अब राइट हैंड साइड पर डेवलप होगी, फिर लेफ्ट हैंड साइड पर डेवलप होगी, फिर राइट हैंड साइड पर डेवलप होगी, फिर लेफ्ट हैंड साइड पर डेवलप होगी. तो इस तरह के साइमोस के अरेंजमेंट को हम स्कॉर्पॉइड साइम कहते हैं, और जो फर्स्ट केस है उसको हेलिकॉइड साइम कहते हैं. नेक्स्ट इज डाइचेजियल और बाईपेरस साइम. इन इट पेडंकल एंड्स इन ए फ्लावर. फ्रॉम द बेसल पार्ट ऑफ द पेडंकल टू लेटरल ब्रांचेस अराइज which also end in a flower. Now this same arrangement occur on these lateral branches. Examples are bougainvillea, jasmine, mirabilis, etc. Next is multiparous cyme. In it peduncle ends in a flower and from the base of it many lateral branches arise which also terminates in flower. This arrangement also known as also occur on these lateral branches. For example कैलोट्रोपिस, मदार, नीरियम, एक्सेट्रा. यहाँ पे हम ये डाइचेजियल है, या बाईपेरस इसको कहते हैं, और इसको मल्टीपेरस कहते हैं. एक हम डिस्कस कर चुके हैं जिसको हम यूनिपेरस कहते हैं. यूनिपेरस साइम में हमने क्या देखा था कि एक ये मेन एक्सिस है, एक पॉइंट से एक ही ब्रांच डेवलप्ड होती है, चाहे वो अल्टरनेटली डेवलप्ड हो या एक पॉइंट से एक ही ब्रांच. यहां पर क्या होता है, यहां पर ये मेन एक्सिस है, इस मेन एक्सिस की ग्रोथ रुकेगी, यहां पर एक पॉइंट से
दो लेटरल ब्रांच डेवलप होंगी। जैसे इन लेटरल ब्रांचेस के टिप पर फ्लावर डेवलप होगा, फिर दो ब्रांचेस यहां से निकलेंगी एक ही पॉइंट से। तो यहां पर एक पॉइंट से एक लेटरल ब्रांच और एक फ्लावर डेवलप होता है। यहां पर ये मेन एक्सिस है, जब ये ग्रो करेगा यहां पर एक फ्लावर डेवलप होगा, इस मेन एक्सिस की ग्रोथ रुक जाएगी। यहां पर एक पॉइंट से एक फ्लावर डेवलप हुआ था, यहां पर एक पॉइंट से दो फ्लावर डेवलप हो रहे हैं, एक इस साइड में और एक दूसरे साइड में। जैसे इन लेटरल ब्रांचेस के टिप पर ये फ्लावर डेवलप होगा, इनकी ग्रोथ रुक जाएगी, फिर एक पॉइंट से दो ब्रांच लेटरल ब्रांच निकलेगी और उसके टिप पे फ्लावर डेवलप होगा यहाँ भी। तो यहाँ एक पॉइंट से दो लेटरल ब्रांच और बर्ड डेवलप होती हैं। मल्टीपेरस में ये मेन एक्सिस है, इट कंटिन्यूज टू ग्रो। जैसे यहाँ पर एक फ्लावर डेवलप होगा, इसमें ग्रोथ रुक जाएगी। यहाँ पर एक पॉइंट से बहुत सारी ब्रांचेस निकलती हैं, यहाँ पर इसके टिप पर एक फ्लावर डेवलप हुआ, यहाँ से लैटरल ब्रांच डेवलप हुई। जैसे यहाँ फ्लावर डेवलप होगा, इसकी ग्रोथ रुकेगी, यहाँ से फिर से लैटरल ब्रांच डेवलप होगी, फिर इसमें और लैटरल ब्रांच डेवलप हो जाएंगी। तो इस तरह से एक ये बहुत कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर बन जाएगा, जिसमें मैनी लैटरल ब्रांचेस अराइज फ्रॉम ए सिंगल पॉइंट। Here once again we can compare different types of sign. This one is uniparous. Both of these are uniparous sign. This one is biparous. And this one is multiparous. In uniparous sign, we have discussed that this is the main axis of peduncle. As soon as a flower is developed at the tip of the peduncle, the growth of the peduncle is stopped. A single lateral pedicel is developed and as soon as a flower developed on the on this pedicel, the growth is stopped. Then another pedicel developed. यहाँ पर हम ये देख रहे हैं कि एक पॉइंट से एक ही ब्रांच निकल रही है, और ये क्योंकि एक ही साइड में निकल रही है तो इसको हम हेलिकॉइड यूनिपेरस साइम कहते हैं। दिस वन इज कॉल्ड स्कॉर्पॉइड यूनिपेरस साइम। यहाँ पर क्या होता है कि ये मेन एक्सिस है, इसके लेफ्ट हैंड साइड से एक ब्रांच निकली, नेक्स्ट ब्रांच इसके राइट हैंड साइड से, फिर लेफ्ट हैंड साइड से, फिर राइट हैंड साइड से। तो ये दोनों ही यूनिपेरस साइम के एग्जाम्पल हैं। ये हेलिकॉइड है, स्कॉर्पॉइड है। यहाँ पर एक ही जो मेन एक्सिस है उसके एक ही साइड में ब्रांच फ्लावर डेवलप होता है। यहाँ पर अल्टरनेटली एक लेफ्ट एक राइट, एक लेफ्ट एक राइट, इस तरह से फ्लावर डेवलप होते हैं। बाईपेरस साइम में एक ही पॉइंट से, दिस इज मेन एक्सिस, इस ग्रोथ स्टॉप्स एज सून एज ए फ्लावर इज डेवलप्ड। हेयर फ्रॉम ए सिंगल पॉइंट two lateral branches are developed, that's why they are called biparous sign. And as soon as the growth of this lateral branch is stopped after the development of this bud or flower, again two lateral branch developed. So yahan par ek point se do lateral branch developed hoti hain. Multiparous mein kya hota hai ki ye main axis hai, it continues to grow. As soon as a flower is or bud is developed, its growth is stopped. From a common point, a lateral branch is developed, its growth is stopped as soon as a flower bud is developed. From here, again, two lateral branches are developed, and as soon as their growth stops,
again branching takes place. So here a peduncle branched so many times. First it develops to form this structure, then branching takes place, then again branching. So there are many branches are found in multiparous cymes.